आज एक कस्टमर एक 32 इंच की एलसीडी लेके आया कि इसमें आवाज़ नहीं आ रही है, इसको ठीक कर दे। इसमें क्या मसला था और इसको मैंने कैसे फिक्स किया देखे इस वीडियो में। जी तो दोस्तों, इसको फिक्स करने के लिए सबसे पहले इसके जितने भी पेज यहाँ पे लगे हुए हैं ये सारे पेज हम खोल लेंगे। उससे पहले मेरी आपसे छोटी सी एक गुजारिश है कि ये वीडियो आप मेरे यूट्यूब पे भी देख लीजिएगा। उसका लिंक जो है यूट्यूब का आपको मेरी प्रोफाइल में मिल जाएगा। आप मेरी प्रोफाइल खोलें, वहाँ पे आपको लिंक मिलेगा, आप जाके वहाँ पे मुझे सब्सक्राइब भी करें और एक आधी वीडियो भी देख लें। जी तो दोस्तों, इसके सारे पेज यहाँ पे खोलेंगे तो ये कवर हमारा ऊपर से आज़ाद हो जाएगा। वैसे हो सकता है आपके पास जो एलसीडी हो उसके जो है 2-4 पेज लगे हों, तो ये जो है जेन्युइन एलसीडी है तो थोड़ा सा इसलिए इसका जो है पेज ज़्यादा लगे हुए हैं। तो इसको यहाँ पे पेज खोल के इसका कवर ऊपर से उतार लेंगे और इसकी ग्रिपें हम भी नहीं उतारेंगे। हो सकता है इसके स्पीकर ही खराब हो, तो स्पीकर चेक करने के लिए सबसे पहले इसकी ग्रिप उतारेंगे और इसका स्पीकर अलग कर लेंगे। तो दोस्तों, इसका स्पीकर यहाँ से निकाल लेंगे। उससे पहले ये पैनल वाली स्ट्रिप जो है ये भी आज़ाद करा के इससे स्पीकर निकालेंगे। और जी तो दोस्तों, अभी सबसे पहले तो यहाँ पे हमने मीटर लगा के इसकी कंटिन्यूटी चेक करनी है। दोनों स्पीकरों की 2 तारें 1 मीटर की है, 1 मीटर की हैं, तो दोनों की जो है अपने मीटर को कंटिन्यूटी पे रखेंगे और इसकी कंटिन्यूटी चेक करेंगे। यहाँ से कंटिन्यूटी चेक करने का ये बेनिफिट होगा, अगर आपकी तार खराब होगी तो वो भी आपको पता चल जाएगा। हो सकता है आपके स्पीकर ठीक हो, आपकी तार खराब हो, तो इसका तरीकाकार अभी समझ लेते हैं। अभी यहाँ पे जो है सबसे पहले 4 अदद तारें हम आज़ाद करा देंगे और 2 तारें जो एक स्पीकर को जा रही हैं और अगली 2 एक स्पीकर को जा रही हैं, उनकी आपस में कंटिन्यूटी चेक करेंगे। जी तो दोस्तों, जैसे इसकी कंटिन्यूटी चेक करते हैं तो पहले स्पीकर भी नहीं आ रही और दूसरे स्पीकर की भी नहीं आ रही, तो इसका मतलब यह है कि हो सकता है या तो हमारी वायर्स खराब हैं या फिर हमारे जो स्पीकर्स खराब हैं। अब जैसे ही हम स्पीकर की तरफ देखते हैं तो स्पीकर का ये हाल हुआ हुआ है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा ख़राब हुए हुए हैं। इसका यहाँ पे 2 अदद पॉइंट लगे हुए हैं और 4 अदद पेज लगे हुए हैं। तो ये स्पीकर हम यह 4 अदद पेज खोल के यहाँ से निकाल सकते हैं और 2 जो पेज आपको पहले नजर आए हैं इसके नीचे जो है इसकी कॉइल वाला सिस्टम है। जी तो 4 पेज दोनों के खोल लेंगे और यहाँ पे एक डबल टेप लगी हुई है या जो भी है, इसको उतार के यहाँ पे इसके स्पीकर आज़ाद हो जाएंगे तो स्पीकर निकाल लेंगे। इसी तरीके से इसके भी 4 पेज खोल के इसका भी स्पीकर निकाल लेंगे और फिर स्पीकर इसमें रिप्लेस करेंगे। ये स्पीकर बहुत ही ज़बरदस्त है क्योंकि इनमें डबल कॉइल थी और पूरी मार्केट में ये शार्ट थे, यानी कि ये मुझे बहुत ही मुश्किल से मिली, इसलिए एक दिन बाद मैंने इसकी जो है वीडियो नेक्स्ट रिकॉर्ड की है। जी तो दोस्तों, अलबत्ता जेन्युइन स्पीकर मुझे मिल गए थे, मैंने बड़ी मुश्किल से ढूंढे हैं और जेन्युइन स्पीकर का ये फायदा होता है कि पेज टू पेज जो है सारी फिटिंग में आ जाता है। अभी जिस तरीके से हमने खोला था सेम वैसे ही इसको जो है पैक करेंगे, यानी कि उसी तरीके से इसके कनेक्शन होंगे क्योंकि हमने जो है जेन्युइन स्पीकर इसके लेके आए हैं। जी तो दोस्तों, इसके स्पीकर अभी रख लेंगे अपनी जगह पे और 4 अदद जो पेज हमने खोले थे सेम वैसे ही इसके सबसे पहले पेज टाइट करेंगे और फिर जिस तरीके से हमने इसको खोला था सेम वैसे ही इसको पैक करेंगे। उसका तरीकाकार आगे चल के आप मुलाहिजा फरमा लें। अब जो है हमने इसको खोला हुआ तो इसलिए इसकी सफाई भी कर देते हैं, क्योंकि अगर सफाई नहीं करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा डस्टी रहेगी। तो जैसे ही हम इसमें ब्लोअर मारते हैं तो बहुत ज़्यादा इसमें जो है डस्ट वगैरह थी, तो इसको जो है मैंने पहले साफ़ किया है। अच्छी तरह साफ़ करने के बाद आप इसके स्पीकर जो होते हैं उसको अपनी जगह पे बिठाएंगे। इसको जगह पे बिठाने के लिए इसके 2 अदद होल होते हैं जो कि अपनी जगह पे आ जाते हैं और 1 अदद लॉक होता है जो कि पीछे जाके फंस जाता है जब हम इसको बिठाते हैं। आपके पास जो भी एलसीडी होगी उसका तरीकाकार यही है चेक करने का और उसको ठीक करने का और उसको जो स्पीकर फिक्स करने का यही तरीकाकार है। दोस्तों, 100 में से 90% यही चांस